तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर न्यू व्लॉग। तो आज जब मैं सुबह अपनी कबर्ड की सफाई कर रहा था तो फिर मुझे मिल गई हैं दो चीज़ें, जो दो गन है। इसमें से एक एयर गन है और एक फायर गन है। तो फिर इसकी बैलेट्स तो हमारे पास है नहीं, तो फिर जल्दी से चलते हैं इसकी बैलेट। तो फिर मैं निकल जाता हूँ उसकी बैलेट लेने के लिए। तो फिर मैं पीता हूँ थोड़ी सी गंजी। तो देखते हैं, चेक करते हैं कि हमारी कॉर कैसी चल रही है। तो साउंड तो इसका बहुत ही अच्छा है। तो फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग के साथ, तब तक के लिए सब्सक्राइब कर दो।